क्या आपको पता है उड़ीसा ट्रेन एक्सीडेंट में अपने कैरी भाई ने कितना डोनेट किया है? आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि किस यूट्यूबर ने कितने पैसे डोनेट किए। नंबर 3, हमारे स्काउट भाई की टीम ने सोल यूनिटी ने पूरे 15 लाख रुपए कलेक्ट किए हैं और डोनेट किए। नंबर 2, हमारे बाबू भैया यानी द UK07 राइडर ने पूरे 5 लाख रुपए डोनेट किए हैं। कैरी भाई का डोनेशन जानने से पहले अगर आप लोग सच्चे कैरी फैन हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। गाइस, हमारा फाइनल अमाउंट है 11,26,451.5 लाख। मैं अपनी तरफ से इसके अंदर ऐड करना चाहूँ 12,76,450 रुपए हम सबने। क्या बात है, क्या बात है।